इंडिया में पहली बार किंग बहादुर इतना पावरफुल बन गया है कि 4 ट्रैक्टर खींचेगा एकदम से। पहला ट्रैक्टर है फार्मटेक 45, दूसरा ट्रैक्टर है हॉलैंड 3600 और तीसरा ट्रैक्टर है बूढ़ा भाई महेंद्र पुराना ओल्ड मॉडल वाला और एक किंग सुल्तान जो कि आगे लगने वाला है। भाई को तो यार बार का माहौल बनने वाला है। एक ही ट्रैक्टर 4 ट्रैक्टर खींचेगा जिसमें मॉन्स्टर टायर और पानी। रुको जरा सबर करो। 4 महिंद्रा मिले हैं, इन चारों को दिल्ली होगी। अब रेल बनाऊंगा आपसे विकांड कर देता जल्दी था। फिर भाई अगली बारी भाई 8 खंड खींचेंगे। अब की बार मिले नहीं भाई, हमारे यहाँ पे बहुत कम मिलते हैं। हर भाई सपोर्ट करो और कमेंट करो भाई।